हेलो दोस्तों, नमस्ते, सत श्री अकाल फ्रॉम द हेल्दी स्वाइन ब्रीडर। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि पिग्स का हम वेट, एस्टिमेट वेट कैसे मेजर करें। बहुत सारे लोगों को ये पता होगा ऑलरेडी, बट 90% लोग फिर भी वो गलत मेजर करते हैं। उनको फॉर्मूला तो पता है बट वो तरीका क्या है, उसका कुछ क्या ध्यान रखना है ये पता नहीं। इसलिए ये वीडियो आप शुरू से लेकर अंत तक, छोटी सी वीडियो है, जरूर देख लें और उसका आप चेक करें। दोस्तों जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। दोस्तों अक्सर क्या होता है, जब हम न्यू फार्म शुरू करते हैं तो बजट के कारण या फिर और कोई कारण हमारे पास वेइंग स्केल होता है जिससे हम वेट मेजर करते हैं पिग्स का, वो हमारे पास अवेलेबल नहीं होता। तो इसके लिए हमें मेजर करने के लिए, वेट मेजर करने के लिए एक एस्टिमेटर के लिए फॉर्मूला है हमारे पास। उसको कैसे यूज करना है वो आज हम इस वीडियो में देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। सबसे पहले इसमें आपको क्या करना है, जो हार्ट ग्रोथ है उसका मेजरमेंट लेना है। मतलब कि जो आगे की टांगे होती हैं उसके जो जस्ट पीछे का हिस्सा है ना हार्ट के पास, उसको आप पूरे गोलाई में मेज़र करना है। ऐसा नहीं कि एक साइड में मेज़र करना है, पूरी गोलाई में मेज़र करके। और मेज़र उसको तब करना है जब पिग का जो है ना फेस है वो नीचे की तरफ हो। आप उसको फीड वगैरह डाल सकते हो मेज़र करते वक्त, ताकि जब नीचे झुके तो वो सही मेज़रमेंट आ जाए। अगर वो ऊपर उठा हुआ चेहरा होगा उसका, तब उसकी मेज़रमेंट ख़राब हो जाएगी। और जो इसका मेज़रमेंट लेना है आपको वो मीटर में लेना है। अब उसके बाद आपको लेंथ मेज़र करनी है। जो कानों के बीच की जगह होती है वहाँ से लेकर इसकी जो पीछे की टेल, मतलब कि पूँछ होती है, वहाँ तक आपको ये मेज़र करनी है। इसको लेंथ बोलते हैं। इसको भी आपको मीटर में ही मेज़र करना है। अब आपको हार्ट ग्रोथ भी पता चल गई और लेंथ भी पता चल गई। अब करना क्या है कि हार्ट ग्रोथ को स्क्वायर कर देना, मतलब हार्ट ग्रोथ को गुना करना है हार्ट ग्रोथ के साथ, और ये हार्ट ग्रोथ का रिज़ल्ट आ जाएगा। अब इस रिज़ल्ट को, हार्ट ग्रोथ के रिज़ल्ट को लेंथ के साथ मल्टीप्लाई कर देना है, और इसका जो रिज़ल्ट होगा उसको हमें मल्टीप्लाई करना है 69.3 से। ये थोड़ा मुश्किल लग रहा होगा, एक एग्जाम्पल लेके बताते हैं हम। आप एक चीज़ और देख लें कि अगर आप सीधा मीटर में मेज़र कर रहे हैं तो ठीक है। अगर ज़्यादातर हम इंच में लिखा होता है टेप के ऊपर, तो अगर आप इंच से मेज़र कर रहे हैं तो 1 इंच में मीटर होता है 0.0254। पहले इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो अब मान लेते हैं कि जो टांगों के पीछे की जो लेंथ थी, वो हमने जो हार्ट ग्रोथ मेज़र की थी वो थी 40 इंच, और जो लेंथ मेज़र की थी हमने कानों से लेके पूँछ तक वो थी 45 इंच। अब 40 इंच को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 40 को हमने गुना कर दिया 0.0254, इसका आ गया 1.016। और 45 इंच को हमने मीटर में कन्वर्ट करने के लिए इसको गुना कर दिया 45 गुना 0.0254, और इसका आ गया 1.143। अब हमें हार्ट ग्रोथ को 2 बार गुना करना है, 1.016 गुना 1.016, और इसके बाद जो आंसर आएगा इसको हम गुना कर देंगे लेंथ जो कानों से पूँछ तक थी उसकी गुना करेंगे 1.143 से, और इसके बाद लास्ट में 69.3 से फिर से गुना कर देना है। तो ये हमारा आंसर आ जाता है 81.76। तो ये हमारा एस्टीमेट वेट आ गया। इसमें 3% एरर होने के चांसेस होते हैं। तो ये आप एस्टीमेट लगाने के लिए यूज़ कर सकते हो। जानवर को खरीदने या बेचने के लिए यूज़ मत करें, मेरा तो ये मानना है। अगर फिर भी आपका कोई डाउट है, क्वेश्चन है, तो मेरे को कमेंट कर दो, मैं जल्द से जल्द आपका उत्तर देने की कोशिश करूँगा। थैंक यू। प्लीज़ मेरी और भी अच्छी वीडियोज़ है वो भी आप देखो, लाइक शेयर कमेंट जितना हो सके भाइयों के साथ शेयर करो।